वेलकम टू मैंग्रोव कैंग्स और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैं हैंडमेड लुअर यानी जो हमारा कॉस्टिंग स्पून होता है उसके बारे में बताऊंगा और किस तरह बनाया जाता है और इजीली घर में आप कैसे बना सकते हैं इस बारे में मैं बताऊंगा मैंने पिछली वीडियो में अपने तो आप लोगों को बताया था और इन मैं लेकर आया हूँ इस तरह ये जो हमारे डोर लपेटने की पट्टी होती है लकड़ी की मैंने इसी को कट कर लिया है और इसका एक पीस को मैं इनशाला छील के बना रहा हूँ और आपको अभी भी किस तरह बनता है और बताऊंगा भी ये इस तरह छिलेगी थोड़ी सी मेहनत है लेकिन यूज़फुल होता है और आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं ज़रूरी नहीं है कोई भी चीज़ ले सकते हैं ज़रूरी नहीं है ये आपके पास ये औजार हो हम घर में जो नाइफ़ हम नाइफ से भी कर सकते हैं सिर्फ इसको यूज़ करने की बात है टेपर आगे से शेप करना है तकरीबन तो पॉइंट फाइव रह जाएगी यहाँ पर यहाँ से पॉइंट फाइव रह जाएगा इतना बस फिर यह टेपर ख़त्म हो जाएगा इसको फिर हम रेखमाल करेंगे और रेखमाल से इसको जो है साफ़ कर लेंगे जितना भी इसके ऊपर बोरिंग होगा इसका और ये देखें बहुत इजी है आप नाइफ से भी कर सकते हैं कोई ऐसा मसला नहीं है अगर मैं इसको चाहूँ नाइफ़ से करना मैं दिखा देता हूँ अगर इसको नाइफ से करना चाहें तो हम नाइफ से भी इसको छील सकते हैं देखें घर की नाइफ से छील लें अच्छा से छिल रहा है ये देखें ये शेप होता जा रहा है ये टैपर जैसे ऐसे होता जाएगा ये शेप में आता जाएगा आपके पास अगर फाइल है घर में रेती जो होती है फाइल है आपके पास तो बहुत अच्छी बात है और नहीं तो एक बाल से भी कर सकते हैं मेरे भाई डायमंड फाइल है ये इस मैंने इसको ये इस मैंने इससे इसको इसलिए तो ये स्मूथ हो गया बिल्कुल और ये इसकी थिक भी पॉइंट पे आ चुकी है अब इसको हम और टेपर कर देते हैं ये इसलिए है ताकि ये जब शेप आगे से टैपर है ये इसलिए ताकि हमारी लाइन ऑबली यहाँ से होगी तो इसमें जब हम इसको यूज़ करेंगे तो ये साइड अंदर जाएगी ये स्टार्ट साइड है और ये आगे की तरफ टैपर होगा इसको टैपर इसलिए रखा जाता है ये टाइल का, का काम करता है और ये इन होता है पानी में और जब इन होता है तो ये फिर मूव होता है और इसी तरह बैक साइड पर बैक का टैपर ऊपर की तरफ होगा क्योंकि हमें नीचे यहाँ पे इसके हुक लगाने ये और अभी इसको टैपर वालेकुम गाइस ये देखें ये हमारा स्पून तकरीबन रेडी हो गया है और ये इस तरह से मैंने कील से इसमें होल किया है और उसके बाद इसको ये छील लिया ये छीला मैंने इससे ये वो टूल्स हैं अवेलेबल होते हैं इजीली और इससे मैंने इसको ये अंदर से खाली किया है और दूसरा होल मैंने ये इधर किया है ये देखें ये भी मैंने कील की मदद से किया है होल और अब बाकी प्रोसेस वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी तो इंशाल्लाह बाकी प्रोसेस मैं अगली वीडियो में बताऊंगा और इंशाल्लाह कंप्लीट इसको डेकोरेट करने से लेके और ये उस तक कंप्लीट वीडियो बनाऊँगा और ओके गाइस आप लोगों से गुजारिश है सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए